अगर आपके बाइक के टायर में कुछ इस तरह की चूचू की आवाज आती है और डिस्क ब्रेक गर्म हो जाती है तो इसका एक आसान सा सॉल्यूशन बताता हूँ। उसके लिए एक 4 नंबर की एलन की ले लो, एक पक्कल ले लो और एक डिसमिस ले लो। सबसे पहले इसकी सेफ्टी पिन निकालेंगे और 4 नंबर की एलंगी से ये बोल्ट को धीरे धीरे खोलेंगे और ये सेफ्टी पिन है, इसको भी आसानी से निकाल सकते हैं। इसको निकाल लेंगे, उसके बाद पेड अलग हो जाएंगे, दोनों पेड अलग हो जाएंगे। उसको डिसमिस से बाहर निकाल लेंगे। ये दोनों पेड़ आप देख सकते हो कितने खराब हुए। और ये इस तरह का वाइट सूखा पेपर ले लो और निकाल के इसको कार्ड पेपर के ऊपर घसो। अच्छे से घस के साफ करके वापस ऐसे ही लगा दो। उसके लिए आपको पहले दोनों पेड़ लगाने हैं। एक एक करके लगा दो। ये वाली सेफ्टी पिन को लगा दो। और ये बोल्ट को धीरे धीरे अंदर डालना है और ये जो सेफ्टी पिन है वो सेफ्टी पिन को भी बोल्ट के नीचे लगा देना है। ये लग जाता है तो उसको चेक कर लो, परफेक्ट लगा है। उसके बाद सेफ्टी पिन को अलाइनमेंट देख के सेफ्टी पिन को भी लगा दो। ये पेड क्लीन करने के बाद तुम्हारे टायर में से जो चूचू की आवाज आती थी वो बंद हो जाएगी और डिस्क ब्रेक गर्म होना भी बंद हो जाएगी।